कृतिका, जस्ट स्विच ऑन योर कैमरा इफ यू वांट टू टॉक एंड प्लीज आफ्टर द ब्रेक कम बैक, हरी अप. अभी कैमरा ऑफ तो नहीं हो जाएगा? अभी यस यस मैम. गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग मैम. व्हाट अबाउट योर वर्क? मैम कर लिए सारे. पक्का? यस मैम. शो मी योर कॉपी. मैम स्कूल में गई हुई ना. स्कूल में है. ओके मैं अनम्यूट हो जाऊं? हाँ जी श्योर. आफ्टर 2 मिनट्स आ रही है. अब कम बैक. आई एम टेकिंग योर अटेंडेंस टिल दैट टाइम यू नो. Arnav, what are मंजू के ओके रेडी. फर्स्ट ऑफ ऑल ऑफ यू स्विच ऑन योर कैमरा. पल्लव आई थिंक टाइम इज अप नाउ. अंकित शर्मा, जितेश, आयुष, श्रद्धा, अमनदीप, विशाल, मिष्टी, प्रणव, दीपिका, विशाल अरोड़ा, अर्णव माथुर, अरे अब स्विच ऑन योर कैमरा फर्स्ट ऑफ ऑल. जल्दी से कब आंजे नाउ. Today we will do our first writing section, the short composition. The topic is notice.
In previous class, you have learned about the notice format and how to write the notice. Yes or no? Who will tell me what is notice? Just raise your hand. Suman? Yes, ma'am. What is notice? मैम जब स्कूल में नोट लिखवाते हैं स्कूल में रोज लिखवाते हैं नोट नोट लिखवाते नोट नोट नोटिस कहलाता है ओके अंकित मीना अनिकेत मीना चेरी यस मैम यू नो अबाउट द नोटिस फॉर्मेट मैम नोटिस इज दैट स्कूल No, ma'am. Okay. Pratika, you know what is notice? Yes, ma'am. Huh? Ma'am, a notice is a paragraph that मैम नोटिस वो होता है जो दूसरों को जानकारी देता है कि वो होने वाला है ओके दियाना यू नो दैट व्हाट इज नोटिस अभी मैम इंफॉर्मेशन हाँ व्हाट इज नोटिस इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन ओके Ridham? Ridham, what is notice, Ridham? Just unmute yourself. Okay. Shall we start the class now? Yes, ma'am. Okay. What is notice? Notice is a formal information. Yes or no? Formal information about any event, function, Oh, even function display or you had the school general instructions or inauguration about any competition. Basically, first I will share you one PPT regarding the notice format. I will explain you through from the notice format. Then I will explain you how to draw the format of notice on the board. Okay, and please, what you have to do, everyone, please pay attention. बाद में मत बोलना मुझे कि मैम कॉपी नहीं है. I know that so many students didn't have their grammar copy, but you having your workbook with you, yes or no? Just open your workbook, workbook page number 31. Page number 31. And you have to draw the format of the notice in your copy. First, you will learn how to write the notice, what is the format of the notice. They have in the four main points to remember in how to write the notice. First, what is notice? Notice is a short
piece of formal information of style, you can say that. What are the key points to remember to write the notice? They're having a 4-5 main points to remember, which type of tense we have to write. Active passive voice or the direct you, we have to use it. The tense format, we have didn't have to use the first person or second person. And it should be precise. It's having a word limit up to at least 50 or 60 words. We all think we... Cherry, I'm warning you. I can see you. Should I remove you from my class? Okay? Notice are widely individual. Or institution ki the organization ke baare mein hota hai to announce any event. Suppose koi event hone wala some annual function going to be held in a future. So we will giving a written information or in a formal style. Celebration or you something you have been lost, or you have been found. All things we will discuss in the notice format. First, I will share you one PPT. Meri baat ko dhyan se sun lena. Those who having their copy, they have to write, draw a format of the notice in their copy. Notice ka jo format hai, you will write the date. You will write the date. A notice ka format you will do in right now with me. Chahe rough copy le lo, chahe English. You didn't have a grammar copy, just do in your rough copy or in a pin page, then paste that page in your copy. Okay? Page number 31, the notice format is a short composition or one first writing skill topic in your class. Now, short composition, notice what we will learn in this class. Aaj ki class mein jo jo topic we will discuss on the point. Short first, the notice. What is notice? The key points to remember, how to write the notice, what is the format of the notice, and the last example of the notice. Okay? Now, what is notice? Notice is a formal message or information. A type of written announcement made to everyone. एक क्या है formal notice है ये formal information है जो written matter, written में announced होता है for everyone. Suppose school ने कोई announcement किया तो for every student of the school. As a notice written in a form of the formal message, so it made to be informal about the various activities. Clear what is a notice? Notice is a short piece of a writing skill, or you can say a formal style. And the notice is the individual institution or to announce about the event, organization or celebration. कोई school में event होने वाला है, कोई culture program होने वाला है, कोई feast होने वाला है, कोई meeting होने वाली है formal. किसी का कोई box खो गया, something has found a book. So all things should be displayed on the notice board. Or you can say they are used to make a appeal to inform. Generally, notice is struck or pasted in an information board. कहाँ लिखे जाते हैं information board? Suppose आपको कुछ book pen copy मिली और या piece circular regarding or something the event of the organization जो भी है वो हम circular कहाँ लगा देते हैं notice board पे. Now the key points you have to remember. क्या-क्या key points remember करने चाहिए? To write the सबसे पहले इंपॉर्टेंट थिंग अ वर्ड लिमिट. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. आप कोई लेटर नहीं लिख रहे हो, यू हैव राइटिंग अ शॉर्ट स्वीट एंड फॉर्मल स्टाइल मैसेज. सो इट इज रिटन इन ना 50 वर्ड्स. सो रिलेवेंट पॉइंट नीड टू बी एड्रेसेस. जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं, किसी की बुक है तो द नेम ऑफ द बुक, इवेंट है तो कहाँ हो रहा है, किस डेट पे हो रहा है. All our important points should be covered in the 50 words. Notice are always written in a box. This is the most important thing. Maximum, what do you do? You write a body text,
each and everything correct, but you forget to put in the box. जो भी नोटिस होगा उसको आप क्या करते हो, बॉक्स में लिखना भूल जाते हो. There should be a uses of passive voice. हमेशा हमको passive voice का use करना चाहिए इसमें. While writing a notice, it means you have to always use sentences written in a passive voice. You all know that what is passive voice. For example, the names have to be by the student to their class teacher. Never use a. ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है. कभी भी हम I, B, U का यूज नहीं करते हैं. ऐसे नहीं लिखते आई लॉस्ट माई बुक. Never use first person while writing a notice. There should be no uses of I, we, and me. A second person should also be avoided. Okay? First point, word limit. Second point, language should be clear. Language should be clear and simple. एकदम ऐसा नहीं आप घुमा फिरा के point को लिख लो. It should be straightforward what you have to be right. Follow the format given and the you have to follow the format ki kahan pe date aayegi, kahan pe title aayega, kahan pe name of the school or the title of organization or the body text, the signature, each and every point should be covered in the topic. Aur sabse pehli baat jo aapka title hoga, it should be eye catching. Eye catching means ki it should be a just clear ha, celebration of fifth annual function. Straightforward, or it should be a eye-catching, or it should be a impressive, or your heading should be a clear indication. Puri clear indication honi chahiye ki haan annual function ho raha hai. Okay? Sabse important target of the group people, you have to know that ki aap kis group ke people ke liye le rahe ho. Notice should be a signature. This person ne should be. Given a word limit and symbols abbreviation, जो भी symbol can be used in some notices. कुछ notices पे हम symbols और इन चीजों का भी use कर सकते हैं. सबसे important thing, person, first and second person should be avoided. Third important thing, usually present tense and future time. Present tense का तो use करेंगे and future time. आज कोई नोटिस दे रहा है तो आने वाले टाइम के बारे में ही तो दे रहा हो. आज आप नोटिस दे रहे हो कि कमिंग मंथ इट विल बी एन एनुअल फंक्शन. ओके, नाउ द फॉर्मेट ऑफ द नोटिस. फॉर्मेट फॉर द नोटिस राइटिंग, फॉर्मेट ऑफ द नोटिस राइटिंग शुड बी इंक्लूडेड. देखो क्या क्या इंक्लूडेड होना चाहिए. नेम ऑफ द इंस्टीट्यूशन, किस नेम ऑफ द स्कूल है, कॉलेज है, सोसाइटी है, कोई ऑफिस है, एनीथिंग. इशूइंग द अथॉरिटी, किसने इसे इश्यू किया है. द नोटिस, द टाइटल, डेट, द राइटर नेम, ईच पॉइंट. अ नोटिस शुड कंटेन ऑल द नेसेसरी डिटेल्स. सब सारी डिटेल्स को कवर करते हैं. एक सबसे इजी आपके दिमाग में फीड कर लो इस चीज को. यू नो द डब्ल्यू एच फैमिली, वॉट वेयर हाउ वेन. यस, वेयर हाउ वॉट When, whom, in WH family के question के answer होने चाहिए आपके notice के अंदर. A notice, name of the issuing the agency. सबसे क्या क्या content को याद रखना चाहिए. आपने name of the issue the agency, किस school ने, किस college ने, किस authority ने, किस society ने इसको notice को जारी किया है, किसने. The date of issue, किस date के दिन. ऐसा नहीं है आज कुछ organization आपको कुछ होना था फंक्शन और इन्फॉर्मेशन की आपको गेयर और आप कल की डेट उस पे. यू हैव टू डेट ऑफ द इशू. इट इज वेरी नेसेसरी टू रिलीज ऑफ द नोटिस जिस डेट को इशू करना है. टाइटल, सब्जेक्ट ऑफ द इवेंट. सबसे पहले क्वेश्चन होता है व्हाट इज नोटिस अबाउट. द फर्स्ट क्वेश्चन, अगर आप कुछ भी काम कर रहे हो, इफ यू आर राइटिंग समथिंग और यू गिविंग अ इन्फॉर्मेशन, इट इज अबाउट. व्हाट इज नोटिस अबाउट, नोटिस किसके रिगार्डिंग है. टाइटल और सब्जेक्ट जिसे बोलते हैं उसमें आपका क्लियर होना चाहिए. कोई सेलिब्रेशन है या किसके बुक लॉस्ट हो गई, कोई फंक्शन है, कोई ब्लड डोनेशन कैंप है, कोई क्लास मॉनिटर मीटिंग है. और व्हाट इज नोटिस अबाउट, फर्स्ट डब्ल्यू एच फैमिली क्वेश्चन, व्हाट इज नोटिस अबाउट. सेकंड, व्हेन एंड वेयर. बॉडी देखो, व्हेन किस डेट को होगा, टाइम ड्यूरेशन. सपोज
26 जुलाई 11 am ड्यूरेशन ऑफ टाइम प्लेस वेयर कहां पे स्कूल सेमिनार हॉल में किसी सोसाइटी के क्लब में एनी द वेन्यू वेयर इवेंट इज गोइंग टू बी हैपन लास्ट पॉइंट ऑथराइज्ड नेम एंड सिग्नेचर किसने ऑथराइज किया द नेम एंड सिग्नेचर हु इज रिस्पॉन्स और हु विल कॉन्टेक्ट द डिटेल्स अगर आपको कोई नोटिस आपने किसी इंस्टीट्यूट ने जारी किया तो आपको किससे कॉन्टेक्ट करना है whom to contact or get in touch with it. Clear? Now, a very important point, format of the notice. You will draw this format in your copy. Just take a screenshot. First of all, सबसे पहली बात, you have to remember one thing. Notice should be put in the box. Notice should be put in the box. Okay? This box. Second important thing. Then you will write the name of issuing the agency or authority. Or you can write, if you have some schools regarding, so you will write the name of the school. Or institution or the college or society is this school ne jisne issue kiya hai then you will write the notice ye dhyan rakhna always write this point notice in capital letter okay first the name of the issuing authority or the school name or then you will write notice in capital letter third point the date of issue kis date ko suppose 24 July. I don't know why it's not working. 24 July or release of the note. आज की जैसे suppose आज date को आपने issue किया है 24 July को and for the 26 July it will be held the function. Date of issue ऐसा नहीं है कि जिस date को function हो रहा है उस date को mention नहीं करना जिस दिन वो issue हो रहा है जिस दिन आप notice board पे उस चीज को display कर रहे हो. Then the title or subject or event. Title should be eye catching. Title कैसा होना चाहिए eye catching वाला. Suppose annual function or lost the book or found the book a blood donation class monitor meeting jo bhi aapka main format ka jo main cheez hai it should be written on the title or the subject of event should the clear that the is notice is about that then the body or body should be written in a passive voice active passive voice Second important, the time, the tense should be a present tense, and for the future time. और इसमें क्या-क्या mention होना चाहिए आपकी body के अंदर? सबसे important thing, first and second person you will avoid. I, me, you, we avoid these person into writing a notice. Second important thing, present tense and for the future time. Third important thing. Date किस डेट को है टाइम 11 am डेट 26 जुलाई ड्यूरेशन प्लेस सेमिनार हॉल और वेन्यू यू ऑल शुड हैव टू बी मेंशन इन द बॉडी टेक्स्ट ओके देन द लास्ट ऑथराइज सिग्नेटरी और द नेम डिक्लेरेशन एंड द सिग्नेचर सपोज अमन शर्मा हेड बॉय ऑफ द स्कूल Clear? And you can do one thing also. You having an English workbook. You having a format of the notice. You will draw this notice format in your copy. An accurate, aka word alignment, capital and should be clear. Messy नहीं करोगे कि you have to leave one line. You have to put in the box. Capital letter should be used in notice.
to write the main heading. Suppose notice likhna, you will write in capital letter the date of the issue, the alignment, the left side. Okay. Now, example of the notice. Imagine, as Piyush Sharma, ek example I'm explaining you, a Piyush Sharma, a head boy of the MCS school, Jaipur, write a notice in not more than 60 words, upper word limit, no than 60 words, and Piyush Sharma is the head boy of the school, inviting all the monitors to attend the meeting to discuss about the assigning duties of everyday activities, even if necessary, detail. Write the example in your copy. As a Piyush Sharma, head boy of the MCS school, Jaipur, write a notice in not more than 60 words, inviting all the class monitors to attend a meeting to discuss about the assigning duties for everyday activities in the event. And the important thing, you have to put the notice in the box. आपको पता है इसकी मार्किंग स्कीम है. And the last, I will explain you about the marking scheme also. The value points, क्या क्या cover होने चाहिए इसमें, date, venue, who is to be attend, any other specific instructions, time and purpose. देखो, date, you will write, suppose जो भी date होगी, then the head boy and the Piyush is. Meeting is regarding the class monitors to attend, about whom assigning the duties. Kya specific instructions honge to be, you have to guess, you all have to be on time, or it is a time period of this time. Purpose kya hai to assigning the duty, who is to attend to class monitors, time, date, venue, all you have to mention in the notice. So first you will write the school name, MCS Jaipur. सबसे पहले क्या लिखा? A first thing you will write the name of the school, MCS Jaipur. Then you will write notice in capital letter. अब ये ऐसा आपको, ये बच्चे कई बार यही mistake करते हैं कि जैसे मैंने बोला कि यू हैव टू राइट द टाइटल और नेम ऑफ सब्जेक्ट, तो यहाँ पे लिखेंगे पहले सब्जेक्ट. सपोज यहाँ पे लिखा क्या सब्जेक्ट, देन दे विल राइट अ मीटिंग ऑफ द क्लास मॉनिटर. नो, यू हैव टू राइट द नेम इन सब्जेक्ट. किस चीज का सब्जेक्ट है? मीटिंग ऑफ द क्लास मॉनिटर्स. ओके, then the date, aaj ki date, suppose aaj meeting hone wali hai, this notice has been notice has issued from today, so you will write the date of today, the 24th July 2020. ek aur important baat yaad rakhna, date likhne ka ek format hota hai. No, aap agar date likhte hai na is type ki, the July 07, डेट लिखी, नो नीड टू राइट इन नंबर, यू विल राइट इन वर्ड, जुलाई देन 24 डेट देन कॉमा 2020. फिर सबसे पहले आया स्कूल का नेम, द नेम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन और द इंस्टीट्यूट, देन द नोटिस, फिर आया अपना टाइटल और सब्जेक्ट, क्या सब्जेक्ट है, मीटिंग ऑफ द क्लास मॉनिटर्स. Then the then we will write the date, 24 July 2020 is date के दिन notice क्या हुआ, issue हुआ है. उसके बाद लिखोगे आप body of the text, और text body जो main content होता है notice का, all the class monitors 6 to 10
are required to attend a meeting with the undersigned. With the undersigned, undersigned कौन है? Head boy. Who is a meeting with undersigned on? अब देखो, 26 जुलाई को मीटिंग होने वाली है, उसकी इंफॉर्मेशन कब इश्यू हुई? 24 जुलाई. डेट आ गया, कौन सी डेट को? देन द टाइम 10 AM. वेन्यू क्या है? इन द सेमिनार हॉल. और किस का पर्पस क्या है मीटिंग का? टू डिस्कस अबाउट द अंडरसाइनिंग द ड्यूटीज. किसके पर्पस से हो रही है? टू अंडरसाइनिंग द ड्यूटीज फॉर एवरी डे एक्टिविटीज. अब इसमें ये मेंशन नहीं किया कि हाँ, यू हैव टू अरेंज फॉर द असेंबली पीरियड, यू हैव टू अरेंज इन द इंटरवल टाइम, ये कुछ मेंशन नहीं किया, बस अंडरसाइन द ड्यूटीज. अब वो ड्यूटीज तो जब मीटिंग होगी, जब सारे पॉइंट्स इश्यूज क्लियर होंगे, तो यू हैव टू राइट ओनली द शॉर्ट स्टाइल और इन द शॉर्ट वर्ड्स. ऑल आर रिक्वेस्टेड टू रीच इन द टाइम. अब क्या इंफॉर्मेशन दिए? अलग से इंस्ट्रक्शन क्या दिए गए? स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शन, रिक्वेस्टेड टू रीच इन द टाइम. क्लियर? नाउ हु हैज बीन ऑथराइज्ड फॉर दैट? द पीयूष शर्मा. अंडरसाइन किसकी कॉन्टेक्ट और सिग्नेचर? फर्स्ट, सबसे पहले क्या आता है? सिग्नेचर. हमेशा ये ध्यान रखना है, ये आपके लाइफ टाइम काम में आएगा. आपको कभी भी कहीं लिखते हैं तो सबसे पहले हमारे सिग्नेचर आते हैं, देन द नेम. ओके, देन द डेजिग्नेशन, जो भी इसकी पोस्ट है, जो भी जिससे ऑथराइज है, वो लिखते हैं हम क्या? इन ब्रैकेट, अ हेड बॉय. क्लियर? I hope what is the format of the notice is clear. Again, I will explain you on the board. फिर से समझाऊंगी. सबसे पहले नोटिस का फॉर्मेट, का जो फॉर्मेट होता है, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? नोटिस का फॉर्मेट. ऐसा नहीं है मन आया जहां डेट लिखी, मन आया जहां सब्जेक्ट लिखा, मन आया जहां पे नोटिस लिख रहे हैं नीचे, स्कूल नेम लिख रहे हैं ऊपर. हर एक चीज का फॉर्मेट फिक्स है, क्योंकि राइटिंग सेक्शन ऐसी चीज है कि हाउ वी हैव टू राइट. आपको पता है लेटर भी लिखते हैं इनफॉर्मल स्टाइल का होता है, फॉर्मल स्टाइल के हैविंग देयर ओन फॉर्मेट. लैंग्वेज, वर्ड्स, लिमिटेशन. जितेश, इट्स योर टर्न नाउ. यू विल एक्सप्लेन मी द नेक्स्ट एग्जांपल ऑफ योर वर्कबुक. कैमरा ऑफ करने से अच्छा क्लास से रिमूव कर देती हूं मैं. सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मेट, नोटिस किस पे लिखेंगे? जस्ट राइट इन द चैट बॉक्स आ रही है. मैं क्वेश्चंस पूछ रही हूँ, राइट इन द चैट बॉक्स आ रही है. फॉर दैट यू विल राइट नोटिस इन द अपोट इन द किस पे लिखोगे? बॉक्स में. इंपॉर्टेंट थिंग, बॉक्स. सेकंड पॉइंट, वर्ड लिमिट याद रखनी है. सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड लिमिट. ऐसा नहीं है कि पूरी कहानी लिख डाली 200 वर्ड्स या 100 वर्ड्स की, नहीं, 50 और 60 वर्ड्स. यस, वेरी गुड. थर्ड क्वेश्चन, विच टाइप टेंस विल यू विल यूज? प्रेजेंट एंड फॉर द फ्यूचर टाइम. थर्ड थिंग, which person you have to avoid? First, second or third? Which person? First and second person. Yes, I, me, we, you. Yes. Fourth question. First, in the format of the notice, first thing you write on the top. सबसे पहले क्या लिखते हैं हम?
नेम ऑफ द स्कूल और सोसाइटी ऑफिस ऑफ राइट इन द चैट बॉक्स आ रही है, जल्दी जल्दी चैट बॉक्स में लिखते चलो. नेम ऑफ द प्लेस ऑफ, नेम ऑफ द सोसाइटी या स्कूल ऑर्गेनाइजेशन. जिसने उस स्कूल ने, सपोज किसी स्कूल ने, सोसाइटी ने, ऑफिस, जिसने उस नोटिस को इश्यू किया है, इश्यूइंग दैट नोटिस, कौन रिस्पॉन्सिबल है उस चीज के लिए, कौन रिस्पॉन्स, किसकी अथॉरिटी, किसके अंडर. तो नेम ऑफ द स्कूल ऑफिस द इश्यूइंग ऑफ द नोटिस इन यस. देन आफ्टर द नेम ऑफ द स्कूल व्हिच थिंग यू विल राइट. अरे अब जल्दी जल्दी लिखो, टाइटल नहीं बेटा, नोटिस. फर्स्ट यू विल राइट द नेम ऑफ द स्कूल, देन द नोटिस इन कैपिटल लेटर्स. किस पे लिखोगे? कैपिटल लेटर्स. देन यू विल राइट दिस, व्हाट यू विल राइट, डेट, टाइटल. Title. Title should be a eye-catching. Straightforward hona chahiye kya? Lost a book, found a book, class meeting or monitors, eating a blood donation camp, annual function or feast. Anything should be a eye-catching and ekdam straightforward. Ghuma phira ke nahi. Jo main event jiske regarding hone wala hai, uska straightforward you will write the title. Then you will write a date in a left side. Kahan pe likhenge? Left side mein date. Left side. Just show me your left side. This one, yeah. You will write the date in the left side, yes. After that, what you will write? Chalo, school ka name ho gaya, notice ho gaya, capital letter mein title ho gaya, eye catching, and the date ho gayi left side. Uske baad, body text. Very good, Rhythm. You will write body or text of which is a regarding of this word should be limitation of actually 50 or 60 word. No need to write a complete story. और कौन कौन सा main उसमें कौन कौन सी body text में हमें क्या चीजें को cover करना है, कौन सी WH families को cover करना है, what, when, who, how, where. What is notice about? Kiske regarding a notice? For information about some blood donation camp or class monitor meetings. Where? कहाँ पे हो रहा है? Seminar hall में, किसी hall में, किसी conference hall में, or room number 20 or library, or the first floor, second floor, third. When हो गया? Date को mention करोगे, venue को mention करोगे, time को mention करोगे. Okay, where and when? Where is the event? After that, what to do? Kya likhna hai? The instructions written related to the notice. Jo bhi instructions hai, haan, you have to be in a time on that period for the class monitor. In the or always you have to purpose likhna padega. Kis purpose se ho raha hai? Or kis specific reason? A specific instruction you have to be given. Whom? Whom means सबसे लास्ट किसको, अगर आप इशूइंग द स्कूल कर रहे हैं, पर whom, अगर पूरे स्कूल के अंदर ऐसा तो नहीं है कि आपको पता होना चाहिए कि आपको रिगार्डिंग उस नोटिस से किसको कॉन्टेक्ट करना. अगर सपोज फीस रिगार्डिंग आपको कॉन्टेक्ट करना, तो यू हैव टू गो इन अकाउंट ऑफिस फॉर डिटेल. वेरी गुड. इंस्ट्रक्शन लाइक स्पेसिफिक पलक एंड whom यू हैव टू कॉन्टेक्ट और अंडर साइन और अथॉरिटी मेंबर और हेड बॉय. उसके बाद बॉडी टेक्स्ट का सबसे पहले क्या लिखोगे, सिग्नेचर या नेम? सिग्नेचर. वेरी गुड. देन द नेम. आफ्टर दैट डेजिग्नेशन. राइट. वेरी गुड. आई होप इट्स क्लियर टू एवरीवन व्हाट इज अ नोटिस. वी विल डू अ वन मोर अगेन, फिर एक बार रिवाइज कर लेते हैं फटाफट से कि
It's clear to everyone what is the notice about? Now all of you, what you will do in the class work, you will draw the format of the notice in your copy. Hurry up within a 5 minutes. Start doing your work. Yashika, I will sort out your problem. Wait for your turn. Okay? First, class work in copy. You will write the heading, format of notice. Format of notice. सबसे पहले यू विल ड्रॉ अ बॉक्स लिखोगे नेम ऑफ द स्कूल और नेम ऑफ द राइट इन योर कॉपी आ रही है नेम ऑफ द स्कूल देन नोटिस Then the title or heading. Then the date at the left side. Then the body. I'm writing it small because body or text. After that, what you will write? Signature. Then name and designation or who have to be undersign or you have to be okay and you will put this notice in the box isko box ko banana mat bhulna clear heading title subject Name of the school, authority, society, any. Then you will write notice in capital letter. Capital letter ko yaad rakhna. This A, B, aisa nahi hai, N. So, likh diya capital, O likh diya small, P likh diya small, then I likh diya capital, no. Capital letter, then the title is heading. Uske baad hai ki date. Then the body text. After the date, You will write signature, name and designation. At the last, you will draw the box. Clear? Aur ek baat hamesha yaad rakhna, the date format is very important. Bachche mistake karte hain iske andar. No need to write like this. 24/7/2020. Yes, 07/2020. No. Like this, July 07. Okay.
to everyone. What is notice? Anyone having a problem? You can ask me. Just raise your hand. Tanek, Mishti, Cherry, what's your problem? Excuse me, ma'am. Signature में sign है, name में registration में क्या लिखना है? रजिस्ट्रेशन नहीं, डेजिग्नेशन है. जैसे हेड बॉय है, कोई प्रिंसिपल है, कोई डायरेक्टर है, और एनीथिंग अथॉरिटी ऑफ सम सोसाइटी का होता है ना, सबको एक डेजिग्नेशन मिली रहती है. स्कूल में हर किसी को पोस्टर्स मिली रहती है. यस मैम. जैसे सपोज क्लास मॉनिटर्स मीटिंग होगी तो कौन ले रहा है? स्कूल का हेड बॉय ले रहा है ना. यस मैम. यस ओके मैम. पलक, पलक. यस मैम. प्रॉब्लम? यस मैम. मैम आई कैन नॉट अंडरस्टैंड द टॉपिक नोटिस प्रॉपरली. ओके, आई विल एक्सप्लेन यू अगेन. याशिका, प्रॉब्लम बेटा? जितेश, मैम कल कौन सा हॉलीडे है जो कल की छुट्टी है? कल कौन सा हॉलीडे? कल कोई ऐसा हॉलीडे नहीं है. इट इज रिगार्डिंग सम टेक्निकल इश्यूज और समथिंग, दैट्स व्हाई आई डोंट नो द प्रॉपर रीजन अबाउट दैट. यू हैव टू टेक अ ब्रेक एंड यू हैव टू लर्न. आपको ब्रेक इसलिए दिया जा रहा है कि आपने जितना भी अभी तक पढ़ लिया है ना चैप्टर, सबको लर्न कर लेना अच्छी तरीके से. मंडे को मैम विल टेक योर टेस्ट. कोई सी भी मैम कभी भी टेस्ट ले लेगी, इसलिए छुट्टी दी जा रही है. ठीक है. कनेक, मैम जो आपने मैम नोटिस, कनेक तो एनी प्रॉब्लम? मैम जो आपने नोटिस लिखवाया है मैम, ये वाला जो आपने नोटिस लिखवाया है ना मैम, ये मैम इसमें मैम कितनी लाइनें लिखनी है? कितनी क्या लिखनी है सॉरी बेटा? मैम कितने वर्ड्स लिखने हैं? वेरी गुड यश. कितनी लाइनें लिखनी है? यस मैम. बेटा यू हैव टू राइट इन अ वर्ड लिमिट ऑफ 50 और 60 वर्ड्स. ओके मैम. रिदम, रिदम. यस मैम. एनी प्रॉब्लम? हाँ मैम, जो आपने हम पहले जो इंग्लिश ग्रामर की क्लास हुई थी ना, एडजेक्टिव वाला चैप्टर था मैम, उसके बाद है ना हमने क्लास अटेंड नहीं करी थी इंग्लिश ग्रामर की, जब आपने नोटिस चैप्टर चालू करा था. You didn't have attend the previous class with the topic adjective we have done, na? Yes, ma'am. So you will get the notes on the website. आपको जो notes है ना, और जब मैं एक बार और revision करा दूँगी, then I will explain you it again, okay? आप अपनी school की website पे और each and everything is PDF is provided there. Just go there and download it. Okay, ma'am. Palak, just wait. I will explain you it again. आपने rough copy में किया है? कोई बात नहीं, आपने रफ कॉपी में किया है. बिकॉज योर कॉपी इज इन स्कूल, डोंट वरी अबाउट दैट. व्हाट यू हैव टू डू व्हेन यू गेट योर इंग्लिश ग्रामर फेयर कॉपी, जस्ट डू इट इन योर फेयर कॉपी. यू विल ड्रॉ द फर्स्ट फॉर्म. सुन लो मेरी बात ध्यान से. शानवी, सोना है तो आराम से सो जाओ. कैमरा ऑफ करना है ना, तो मैं रिमूव कर रही हूँ. You will do, आपका क्लास बुक क्या है? यू विल राइट वन एग्जाम्पल इन योर कॉपी एंड द फॉर्मेट. ओके, फॉर्मेट जो फॉर्मेट बनाया ना अभी शो किया था, उसके बाद एक एग्जाम्पल लिखोगे. अभी एग्जाम्पल पीडीएफ में शो किया था आपको मैंने, क्लास मॉनिटर वाला, दिस टाइप. ओके, यू वॉन्ट टू टेक अ स्क्रीन शॉट. और आपके पास इंग्लिश वर्क बुक है? हाँ मैम, तो आपने फॉर्मेट अभी शेयर किया था ना? हाँ
कोई कॉपी में करना है कि बोर्ड वाला करना है? आपके पास बुक वाला कर लो, अब ज्यादा बेटर है. इन योर वर्कबुक यू हैव इन द फॉर्मेट टू इट. यस मैम. मिष्टी मिष्टी मैम. हाँ. कॉपी में लिखना है और आपको कॉपी से मैम नोटिस की टेस्ट. देखो लिसन मी अगेन, तब तुम ध्यान से सुनो. जस्ट पे अटेंशन ऑन मी. यू विल राइट द डेट, क्लास वर्क, देन द शॉर्ट कॉम्पोजिशन, फर्स्ट टॉपिक नोटिस. नोटिस लिखा कैपिटल लेटर में आपकी, जो किस टॉपिक को आपने आज कवर किया है. देन यू विल राइट फॉर्मेट ऑफ द नोटिस फ्रॉम द ब्लैक पेन इन योर कॉपी. देन यू विल ड्रॉ द फॉर्मेट. आप किसी का स्ट्रक्चर बनाते हो ना, कि पहले डेट आएगा, टाइम आएगा, नोटिस, टाइटल, बॉडी, डेट, सिग्नेचर. ठीक है. उसके बाद आप क्या करोगे, नेक्स्ट पेज पे सुन लो मेरी बात और ध्यान से. नेक्स्ट पेज पे यू विल राइट वन एग्जाम्पल. फिर उसका सॉल्यूशन लिखोगे. एग्जाम में आता है ना, मैं क्वेश्चन दे दूंगी, यू हैव टू राइट. सपोज यू हैव टू राइट राइट अ स्टोरी ऑन द ग्रेडी डॉग. तो यू राइट द आंसर. सब ऐसे ही एक क्वेश्चन लिखना है दैट आई हैव शोन यू इन माय पीडीएफ और यू कैन डू बाय योरसेल्फ. फिर उसका सॉल्यूशन लिखोगे. और प्लीज एक बात ये भी ध्यान रखना कि टाइटल लिख रहे हो, टाइटल तो क्लास मॉनिटर ही लिखना. टाइटल लिख के क्लास मॉनिटर मत लिखना. हाँ, मीटिंग ऑफ द क्लास. और नो नीड टू राइट नेम. जैसे नेम टाइटल ऑफ द इंस्टीट्यूट और नेम ऑफ द स्कूल लिखते हैं, तो आप सब क्या करते हो, नेम ऑफ द स्कूल देन यू राइट एमसीएस. नो, राइट डायरेक्ट एमसीएस. समझ में आई. फिर बॉडी, वर्ड लिमिट 50 से 60 वर्ड, 5 WH क्वेश्चंस को ध्यान रखना. व्हाट, वेयर, हाउ, व्हेन, हुम, कहाँ पे हो रहा है, किस जगह हो रहा है, किस टाइम के लिए हो रहा है, किसके लिए हो रहा है, नोटिस अबाउट, व्हाट इज नोटिस अबाउट. ओके मैम, जो आपने एग्जांपल दिखाया उसे फॉर्मेट में लिखना है. पहले फॉर्मेट बनाओगे, फिर आप क्वेश्चन लिखोगे, फिर उसका आंसर लिखोगे. मैं आपको आपको मैंने पीडीएफ दिखाई थी ना मेरी एक. हाँ. उस तरीके से फॉर्मेट मैं आपको फिर दिखा देती हूँ, रुक जाओ. देन यू विल राइट द बॉडी टेक्स्ट. फिर लिखोगे उसके बाद क्या आएगा, सिग्नेचर, फिर द नेम ऑफ द पर्सन, फिर उसकी डेजिग्नेशन. और एक बात ये ध्यान रखना, जरूरी नहीं है जो नोटिस जारी कर रहा है या इश्यू कर रहा है उसकी कोई डेजिग्नेशन हो. कई बार एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आता इस तरीके का भी. ओके. डेट को हमेशा लेफ्ट साइड लिखेंगे. नोटिस इनको जो भी वर्ड्स इनको कैपिटल लेटर्स का ध्यान रखना है. अलाइनमेंट शुड बी अ प्रॉपर एट द लास्ट इन वेरी इंपॉर्टेंट. नोटिस को किस में डालना है, बॉक्स में. किस में डालना है नोटिस को, बॉक्स में. हाँ. एग्जाम में भी आ सकता है क्या? एग्जाम में भी आ सकता है. अब एग्जाम में अगर अभी करा रही हूँ तो आएगा ही वो तो. और कौन से टेंस का यूज करना है, प्रेजेंट एंड फ्यूचर टेंस. फ्यूचर टाइम के लिए प्रेजेंट टेंस. ओके. आज आप लिख रहे हो प्रेजेंट में किस टाइम के लिए, फ्यूचर के लिए. ठीक है. वन मोर इम्पोर्टेंट थिंग पलक, फिर सुन लो ब्रीफली. फटाफट इंट्रोडक्शन दे रही हूँ मैं चैप्टर की रिगार्डिंग. व्हाट वी हैव लर्न, रिवाइज इट क्विकली फ्रॉम टुडेज क्लास टॉपिक. टुडेज क्लास टॉपिक इज कॉल नोटिस अ शॉर्ट कॉम्पोजिशन. क्या क्या टॉपिक कवर किए हमने, इसमें नोटिस में क्या क्या याद रखना होता है. व्हाट,
की पॉइंट्स, फॉर्मेट एंड एग्जांपल। हमने व्हाट इज द नोटिस उसको जाना, क्या क्या की पॉइंट्स होते हैं, फिर उसका फॉर्मेट एंड फिर उसका क्या किया हमने सॉल्यूशन एक एग्जांपल। अब व्हाट इज नोटिस, नोटिस आपको पता है फॉर्मल इंफॉर्मेशन होती है, पर्सनल इंफॉर्मेशन नहीं होती है कि आप फ्रेंड को कोई लेटर लिख रहे हैं या मम्मा पापा को, नो इट्स अ फॉर्मल इंफॉर्मेशन और मैसेज। और ये क्या होता है, इट शुड बी पेस्ट ऑन द बोर्ड। की पॉइंट्स, किन किन बातों का ध्यान रखना होता है हमको नोटिस लिखते समय, वर्ड लिमिट जिसको भी लिख रहे हैं 50 और 60 वर्ड्स, नोटिस शुड बी रिटन इन द बॉक्स, पैसिव वॉइस, नेवर यूज, कौन से पर्सन का यूज नहीं करते हम, आई बी मी, हम ऐसे नहीं लिखते आई एम द, इस तरीके से नहीं। सेकेंड पर्सन शुड ऑल्सो बी अवॉइडेड। नाउ द फॉर्मेट ऑफ बॉडी ऑफ द नोटिस, फॉर्मेट बताया कि सबसे पहले नेम ऑफ द इंस्टीट्यूशन आएगा या इशूइंग अथॉरिटी, फिर उसके बाद आता है नोटिस, फिर डेट ऑफ इश्यू, रिलीज ऑफ डेट नोटिस, फिर सब्जेक्ट एंड टाइटल, फिर बॉडी, डेट, टाइम, ड्यूरेशन, प्लेस एंड वैल्यू। बॉडी लिखने में आपको WH फैमिली को याद रखोगे तो अपने आप सारा क्वेश्चन का आंसर निकल के आ जाएगा। डेट टाइम क्या, हाँ यू कैन ड्रॉ दिस फॉर्मेट इन योर कॉपी, ओके, ऑथराइज्ड सिग्नेटरी, नेम, डेजिग्नेशन एंड सिग्नेचर। बॉडी का आंसर लिखने में सब देखो आप सब कुछ सही लिख लेते हो कि आपको फॉर्मेट भी पता चल गया, डेट, टाइम, सब कुछ, पर आपको ये नहीं समझ में आता कि हम बॉडी कैसे लिखें। आप अपने दिमाग में फील कर लो कि हमें 5 क्वेश्चन WH फैमिली के हैं, उनके आंसर निकल के आने चाहिए कि हमारी वेन्यू आ जाए, डेट आ जाए, टाइम पीरियड आ जाए, होम इस किस चीज की रिगार्डिंग नोटिस है, और होम यू हैव टू बी कॉन्टेक्ट और गेट इन टच एट द लास्ट, ऑथराइज सिग्नेटरी मतलब सिग्नेचर आएंगे, फिर नेम आएगा, देन डेजिग्नेशन, ओके। दिस एग्जाम्पल वी हैव डन टुडे, पीयूष शर्मा एक क्लास का एमसी स्कूल का हेड बॉय, उसने क्या किया, क्लास मॉनिटर की मीटिंग। आपको ना इसका आंसर क्वेश्चन में मिल जाता है, देखो पर्पस क्या है, असाइनिंग द ड्यूटी, किसको कॉन्टेक्ट करना, हेड बॉय पीयूष को, और किस रिगार्डिंग हो रही है मीटिंग, क्लास मॉनिटर्स की, तो आप डेट और वेन्यू डिसाइड कर लो। देन एमसीएस चैप्टर नोटिस, फिर मीटिंग ऑफ द क्लास मॉनिटर्स, फिर यू विल राइट द डेट, then the body text, all the class monitor of class 6 to 10th are required to attend the meeting with the undersign of 26 july 2020 at 10 am aur kahan pe ho rahi in seminar aur purpose kya hai, to discuss about the assigning duties for everyday activities, all are requested to reach in time, Piyush Sharma head boy of the school। नाउ बाय बाय, टेक केयर एंड बी रेडी फॉर योर न्यू नेक्स्ट क्लास, डू योर होमवर्क एंड प्लीज रिवाइज इट अगेन। और सबसे इंपॉर्टेंट थिंग, आपकी वर्कबुक में यू हैविंग अ 2 क्वेश्चंस, यू विल राइट बाय योरसेल्फ, मैं नहीं प्रोवाइड करूंगी, यूज पेंसिल, खुद लिखने की प्रैक्टिस करो, फिर प्रॉब्लम आएगी तो आई विल हेल्प यू, ओके। जस्ट टेक अ ब्रेक फॉर द 5 मिनट एंड कम बैक फॉर योर साइंस क्लास, थैंक यू सो मच। गुड मॉर्निंग मुस्कान मैम, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, मैम ये व्हाई द मैक सोनी हैज एंटर्ड इन द क्लास, आई डोंट नो शी इज वेटिंग इन द वेटिंग रूम। मुस्कान मैम,
Yeah, good morning, Akshi ma'am. Now I'm able to unmute myself. Okay, ma'am. Shall I leave? Yes, yes, ma'am. You Thank may. Thank you so much, ma'am. You were saying something, Akshi ma'am? Yes, Max Soni in 10th A. I don't know why she entered it here. Mehak Soni is entering here in the 7th. In 6th. Any brother or sister of Mehak Soni? Must be. I don't know. Okay. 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 She's waiting in the waiting room, okay? Bye-bye, ma'am. Have they taken rest? No. Okay, I'll provide them for 5 minutes. Okay, you may leave. Thank you so much. Yeah, good morning, everyone. You guys may take a break of 5 minutes. And exactly 10:05, I'll start with my class. Okay? Take a break of 5 minutes, everyone.